Assalamualaikum. In this lecture, we are going to discuss operational amplifiers basics and some practical circuits of operational amplifiers. An operational amplifier, or in short we can call it op-amp, is a very high gain amplifier having very high input impedance, typically a few mega ohms, and low output impedance, that is less than 100 ohms for the most of the cases. Here we have shown again a circuit of operational amplifier where we have inverting input which is labeled as minus sign and a non-inverting input which is labeled as plus sign. And we have an output at this output side. So in order to make an AC equivalent circuit of this operational amplifier, we use these conditions or these properties of op-amp, that is the input impedance is too high and output impedance is very low. So an ideal open circuit would have infinite input impedance and zero output impedance and infinite voltage gain. So in figure 10.30, part A of this figure, we have shown the AC equivalent network of operational amplifier. Here we have mentioned Ri as input impedance, R naught as output impedance, and voltage gain is defined as AD or differential voltage gain. And V naught is defined as AD into VD. So for the ideal case where we have infinite input impedance, we can replace this Ri with an open circuit, and for a very low or zero output impedance, we can replace R naught with a short circuit, and the other circuit is same, like we have V naught at this side which is equal to AD VD. Now first practical circuit of this operational amplifier we are going to discuss is constant gain multiplier circuit. So in this circuit we have RF, which is feedback resistor from output side to input side, and we apply a voltage, input voltage at any of these inputs. In this circuit we have applied this input voltage V1 on the inverting input through resistor R1. Now to make AC equivalent circuit of this network, we have replaced the operational amplifier device with its AC equivalent network. So we have Ri here, R naught at output side, and voltage gain into Vi is equal to V naught, and the feedback is shown here from output terminal to the input terminal, which is inverting input terminal. So considering Ri as infinite ohm and R naught as equal to 0 ohm, we have redrawn the circuit in part C, which is which shows that there is no input impedance, that is input impedance is infinite, and we have replaced it with an open circuit, and R naught is also equal to 0. So we can redraw this circuit like this. Now this Vi, which is voltage difference or potential difference between the two terminals of the operational amplifier,
Vi is defined here, which is potential difference between two terminals, two input terminals of this operational amplifier, that is mentioned here. So Vi is at input side, then we connect R1 in the series of this voltage source, then we have two input terminals of this operational amplifier device, and a feedback resistor is providing feedback from output to input, and V0 is defined as voltage gain multiplied by Vi. Remember, this voltage gain AV is the internal voltage gain of operational amplifier. Now, in order to derive the relation of overall voltage gain, that means overall voltage gain of this basic constant multiplier circuit, first we need to define the value or the relation of Vi. This Vi, consider we have two voltage sources here, one is V1, the other one is V0. So using superposition theorem, considering one as zero and considering only other source in the circuit, we will have two different Vi's, that is Vi1 for input voltage V1 and Vi2 for output voltage V0, and then we are going to add them to find the actual value or actual relation of Vi. So for the source V1, that is output voltage V0 is set to 0. This will give us Vi1 is equal to RF over R1 plus RF into V1. If you set this source equal to 0, means you make it short circuit, then these two resistors are in series, and Vi1 will be on RF resistor. So using voltage divider rule, we can find the voltage across RF. So that will be RF over RF plus R1 into V1, that is voltage source at input side. Now for Vi2, that is the Vi voltage for V0 source, putting or making this input voltage source 0, we consider this as short circuit. Now Vi is appearing across R1. So Vi2 is equal to R1 over R1 plus RF into this magnitude of this voltage source, that is negative of AV into Vi. So now adding these two voltages, we will get the overall Vi, that is Vi is equal to Vi1 plus Vi2. This is equal to these values, RF over R1 plus RF into V1 plus R1 over R1 plus RF into AV into Vi. So from this relation, we can derive this relation, that is Vi is equal to RF over RF plus 1 plus voltage gain into R1, that is multiplied to V1. Now, since we know that the internal voltage gain of operational amplifier is too large value, that is it is far greater than 1, and voltage gain multiplied with R1 resistor is far greater than RF, that is usually true for most of the circuits. So if you have a voltage gain which is far greater than 1 and voltage gain into R1 is far greater than this RF, you can ignore these two terms, that is RF and 1. We will only have
AV into R1 in denominator. So RF over voltage gain into R1 into VI, that will give you into V1, that will give you VI. Now solving for V0 over VI, this is equal to V0 over VI in that will be equal to voltage gain into VI over VI. Here we have defined V0 as AV into VI, and dividing this by VI, since we have this relation for VI, putting the relation of VI here instead of this numerator term, so we have negative of voltage gain over VI into this term RF V1 over AV R1. This is equal to RF over R1 into V1 over VI, where we have cancel out these two voltage gain values. So from this relation we can derive the relation of overall voltage gain, that is V0, this is terminal quantity V0, and V1, again this is terminal quantity, that is at input terminal. So overall voltage gain is defined as V0 over V1. This is equal to minus RF over R1. So for this constant gain multiplier circuit, we have the voltage gain relation of RF over R1. This is overall voltage gain. You can name it, let's say A, B, 1. Now, another practical circuit is unity gain circuit, where we have gain exactly equal to 1, but 180 degree phase shifted. So for to make that unity gain circuit, if you have RF is exactly equal to R1, you will get the value of voltage gain that will be equal to minus 1. The circuit provides unity voltage gain with 180 degree phase inversion if RF is exactly equal to R1. Now we can have a voltage gain of any value. That is, we choose the value of RF against the value of R1. You can get any number for voltage gain. For example, यहाँ पे हम अगर देखें तो अगर RF की value 10 times of R1 है, तो आप जो voltage gain की value मिलेगी, वो exactly 10 मिलेगी. But with the phase shift of 180 degrees. So constant gain, constant magnitude gain, तो आप किसी भी मैग्नीट्यूड का गेन यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू चोजन फॉर आर एफ एंड आर वन. नाउ द वर्टिकल ग्राउंड कॉन्सेप्ट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू एक्चुअली एनालाइज सर्किट इन ए वेरी शॉर्ट हैंड मेथड, और यू कैन से इजीली यू कैन डू एनालिसिस ऑफ this operational amplifier circuit. तो वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट क्या है कि हम उसके लिए ये कंसिडर करते हैं कि आउटपुट वोल्टेज इज लिमिटेड बाय सप्लाई वोल्टेज ऑफ टिपिकली फ्यू वोल्ट्स. दैट इज अगर आपके पास ये आउटपुट वोल्टेज है तो वो कुछ मीन्स के 10, 20, 50 तरह की वोल्टेज की वैल्यू होगी इन वोल्ट्स. लेट्स से वी नॉट है हमारे पास 10 वोल्ट. एज स्टेटेड बिफोर वोल्टेज गेन्स आर वेरी हाई, तो जो इंटरनल गेन है ऑपरेशनल एम्पलीफायर का, वो उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है. फॉर एग्जांपल वोल्टेज गेन इस ऑपरेशनल एम्पलीफायर का हम कंसिडर करते हैं 20,000.
अगर इसको हम इन दोनों नंबर्स को कंसिडर करें तो वोल्टेज गेन की वैल्यू होती है दैट इज वी नॉट बाय वी आई, दिस इज इक्वल टू 20,000. फॉर एग्जाम्पल, तो आपके पास अगर ये वैल्यू 10 है तो हम यहाँ से वी आई की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं. वी आई वो वोल्टेज है जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर के दो टर्मिनल्स के दरमियान अपेयर होती है. जैसे वी आई इज नॉट इनपुट वोल्टेज, दिस इज एक्चुअली द वोल्टेज विच अपीयर्स बिटवीन टू टर्मिनल्स ऑफ लेट्स से यहाँ पे आप V1 अप्लाई कर रहे हैं और वी आई विल बी अपियरिंग बिटवीन दीज टू टर्मिनल्स इनपुट टर्मिनल्स ऑफ द ऑपरेशनल एम्पलीफायर. तो वी आई की वैल्यू हम इन नंबर से कैलकुलेट कर सकते हैं दैट इज इक्वल टू 0.5 mV. इससे हमें एक चीज ये पता चलती है कि आपके पास अगर ये वोल्टेज आउटपुट वोल्टेज 10 वोल्ट है और वोल्टेज गेन जिसकी वैल्यू 20,000 है तो आपके पास वी आई की वैल्यू बहुत कम नंबर होगी, लाइक 0.5 mV और समथिंग लाइक दैट. तो इस केस में जब ये 10 वोल्ट आउटपुट और इनपुट पे है तो आप इस वैल्यू को अगर इग्नोर करें और इसको जीरो कंसिडर करें, द फैक्ट दैट वी आई इज इक्वल टू जीरो और अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो लीड्स द कॉन्सेप्ट दैट एम्पलीफायर इनपुट देयर एग्जिस्ट वर्चुअल शॉर्ट सर्किट और वर्चुअल ग्राउंड. तो अगर आप इसको जीरो कंसिडर करें, इट मींस दोनों जो टर्मिनल्स हैं इनपुट टर्मिनल ऑपरेशनल एम्पलीफायर के वो सेम पोटेंशियल पे हैं, उनमें पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है. तो सेम पोटेंशियल पे हैं या उस पे वोल्टेज ड्रॉप जीरो हो रही है उन दोनों के दरमियान, तो दिस मीन्स देयर एग्जिस्ट सम काइंड ऑफ शॉर्ट सर्किट बिटवीन दीज टू टर्मिनल्स. एक्चुअली ये प्रैक्टिकली ये शॉर्ट सर्किट नहीं होता, लेकिन हम इसको इसीलिए वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट कहते हैं. दैट इज ये वाला टर्मिनल ग्राउंडेड है थ्रू एनी वर्चुअल शॉर्ट सर्किट, तो ये वाला टर्मिनल वर्चुअल ग्राउंड है, यहाँ पे वर्चुअल ग्राउंड एग्जिस्ट करती है. सो द कॉन्सेप्ट ऑफ वर्चुअल शॉर्ट इंप्लाइज दैट ऑल्दो द वोल्टेज इज नियरली 0 वोल्ट, देर इज नो करंट थ्रू द एम्पलीफायर इनपुट टू द ग्राउंड. लेकिन हम इसके साथ ये भी कंसिडर करते हैं कि अगरचे यहाँ पे आपके पास वर्चुअल ग्राउंड या शॉर्ट सर्किट कंसिडर कर रहे हैं आप, लेकिन जो इस डिवाइस की तरफ करंट फ्लो है वो जीरो है. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यहाँ पे कंसिडर करें वी आई इज अपियरिंग बिटवीन दीज टू टर्मिनल, तो डिवाइस के इनपुट टर्मिनल से डिवाइस की तरफ करंट हम कंसिडर करते हैं जीरो करंट फ्लो कर रहा है. व्हाई? बिकॉज इट हैव हाई इनपुट इम्पीडेंस. तो हम ये कंसिडर करते हैं वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट में कि वी आई भी जीरो है, वी आई इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो एंड आई आई इज आल्सो इक्वल टू जीरो. आई आई कौन सा है? जो कि डिवाइस के अंदर फ्लो कर रहा है फ्रॉम इट्स इनपुट टर्मिनल्स. तो अगर आप ये वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट कंसिडर करें, दैट मींस वी हैव ए वर्चुअल शॉर्ट सर्किट अपीयरिंग हियर व्हिच इज शोन विद बोल्ड एरो हेड, तो आपके पास सर्किट जो रिड्यूस होकर रह जाएगा वो ये सीरीज सर्किट है. इसमें एक चीज आपने नोट करनी है कि R1 की ये वाला जो टर्मिनल है ये साइड वो ग्राउंडेड है, इसी तरह RF की ये वाली साइड ग्राउंडेड है थ्रू वर्चुअल ग्राउंड. तो आप कंसिडर करें I इज इक्वल टू V1 ओवर R1. ये किस तरह? कि जो करंट
करंट इस R1 में से फ्लो कर रहा है वो V1 बाय R1 है, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज जीरो है। यहाँ पे आपके पास VI है जिसको आप जीरो कंसिडर कर रहे हैं। सो इट मीन दैट वट एवर वोल्टेज यू अप्लाई एट दिस साइड V1 दैट अपीयर्स अक्रॉस दिस R1। तो R1 पे वोल्टेज है V1 और उसमें से करंट जो फ्लो कर रहा है I, उसको हम डिफाइन कर सकते हैं V1 ओवर R1। सिमिलरली आप इस साइड पे देखें, आउटपुट साइड पे तो RF जो रेजिस्टर है उस पे वोल्टेज है V0 विद द नेगेटिव साइन। V0 इस पे वोल्टेज है और इसमें से जो करंट फ्लो कर रहा है उसको आप डिफाइन कर सकते हैं V0 ओवर RF, क्योंकि V0 आपके पास इस तरह है तो करंट की डायरेक्शन एक्चुअली इस तरफ होनी चाहिए। तो दैट इज व्हाई इफ यू हैव मेंशन करंट डायरेक्शन फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, तो आपके पास ये नेगेटिव साइन आ रहा है। तो I इज इक्वल टू V1 ओवर R1 इज इक्वल टू V0 ओवर RF कंसिडरिंग द वर्चुअल ग्राउंड एट द इनपुट टर्मिनल्स ऑफ ऑपरेशनल एम्पलीफायर। दिस मीन्स VI इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो एंड II इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो एम्पेयर और 0 mA। The heavy line is used to indicate that we may consider that a short circuit exists with VI equal to zero, but that this is a virtual short circuit, so no current goes through the short circuit to ground. तो ये भी आपने ये दो important point इसमें consider करने हैं कि VI zero है लेकिन VI input भी zero है। तो फिर आप ये इसको ये इस तरह रिड्यूस फॉर्म में सर्किट को बना सकते हैं और ये रिलेशन डिराइव कर सकते हैं। तो अब इससे अगर आप V0 ओवर V1 दैट इज ओवरऑल वोल्टेज गेन ऑफ इस सर्किट या फाइंड करना चाहें तो आपके पास ये रिलेशन आ जाएगी माइनस RF ओवर R1। सेम रिलेशन हमने अर्लियर डिफाइन की थी जो कि ये है। इस एनालिसिस से हमने ये जो इक्वेशन डिराइव की थी, अब हमने वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट से सेम रिलेशन डिराइव कर लिया है बट विद वेरी इजी वे। नाउ प्रैक्टिकल ऑपरेशनल एम्पलीफायर सर्किट्स, द फर्स्ट वन इज इनवर्टिंग एम्पलीफायर। दिस इज द मोस्ट वाइडली यूज्ड कांस्टेंट गेन एम्पलीफायर सर्किट दैट इज इनवर्टिंग एम्पलीफायर। तो ये अभी हमने इसकी रिलेशन भी डिराइव कर लिया है, तो इसको जस्ट हम ओवरव्यू यहाँ पे कंसिडर करते हैं। आपके पास जो फीडबैक रेजिस्टर है दैट प्रोवाइड फीडबैक फ्रॉम V0 टू इनपुट टर्मिनल, और इसकी जो वोल्टेज गेन के रिलेशन है दैट इज RF ओवर R1, या आउटपुट की जो रिलेशन है V0 इज इक्वल टू माइनस RF ओवर R1 इनटू V1। यू शुड कंसीडर दिस एग्जांपल जिसमें R1 की वैल्यू गिवन है 100 किलो ओम, RF की वैल्यू गिवन है 500 किलो ओम। व्हाट इज द आउटपुट वोल्टेज रिजल्ट फ्रॉम एन इनपुट ऑफ V1 इक्वल टू 2 वोल्ट। सो V0 की वैल्यू हम इस रिलेशन से फाइंड कर सकते हैं, RF over R1 into V1 that will give you minus 10 volt. So if V1 2 volt है, V0 की value है minus 10 volt. Non-inverting amplifier case में हम input apply करते हैं non-inverting input पे, लेकिन note करें कि feedback still आपके पास इन्वर्टिंग इनपुट की तरफ है, इन्वर्टिंग इनपुट के फीडबैक है। तो RF और R1 की वैल्यू पे डिपेंड करेगा गेन, द वोल्टेज गेन की वैल्यू। तो इसकी जो वोल्टेज गेन रिलेशन हम अगर डिराइव करना चाहें थ्रू वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट, तो ये सर्किट हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है यूजिंग वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट। दिस मीन्स दैट दोनों टर्मिनल के दरमियान जो वोल्टेज है VI,
उसको हम जीरो कंसिडर करते हैं। तो अगर इन दोनों के दरमियान वोल्टेज जीरो कंसिडर करें तो वी वन आप नॉन इनवर्टिंग इनपुट से ग्राउंड तक की वोल्टेज जो अप्लाई कर रहे हैं वो एक्चुअली आपके पास आर वन पे अपीयर हो रही है, ठीक है, आर वन पे अपीयर हो रही है वी वन, क्योंकि वी आई हमारे पास जीरो है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर आप कंसिडर करें ये पार्ट जो है उस पे वोल्टेज जीरो है, तो ये जो वोल्टेज इनपुट साइड पे है वो इस पार्ट या इस रेजिस्टर पे ही एक्चुअली अपीयर हो रही है। अगर इस पे आप वी वन को कंसिडर करें तो आपके पास वी नॉट है और ये एक सीरीज सर्किट बन जाता है। तो अगर आप वोल्टेज डिवाइडर रूल से वी वन की रिलेशन इस पे डिराइव कर लें तो वी वन इज इक्वल टू आर वन, इस पे ये वोल्टेज अपीयर हो रही है, ओवर आर वन प्लस आर एफ इंटू वी नॉट। तो वी नॉट ओवर वी वन यहाँ से आप डिराइव कर सकते हैं, विच इज ओवरऑल वोल्टेज गेन ऑफ दिस नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। तो यहाँ से आपके पास ये रिलेशन बन जाती है आर वन प्लस आर एफ ओवर आर वन, दिस इज इक्वल टू वन प्लस आर एफ ओवर आर वन। तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के केस में जो वोल्टेज गेन की रिलेशन है दैट इज इक्वल टू वन प्लस आर एफ ओवर आर वन, डिफरेंट फ्रॉम दिस वन दैट इज फॉर इन्वर्टिंग एम्पलीफायर ये रिलेशन है माइनस आर एफ ओवर आर वन। तो ये नोट करें कि इसमें नेगेटिव साइन नहीं है, तो ये नॉन इन्वर्टिंग या इन फेज आउटपुट होगी विद रिस्पेक्ट टू इनपुट वोल्टेज। नाउ यूनिटी फॉलोअर सर्किट में एक्चुअली गेन होता है एग्जैक्टली इक्वल टू वन। तो इसमें आपके पास अगर आर एफ को जगह आप शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस करें सो यू हैव आर एफ इक्वल टू वन, सिमिलरली आर वन इक्वल टू आर एफ, सॉरी आर एफ इज हियर, सो आर वन इज इक्वल टू वन और यू कंसिडर इट जीरो। सो अगर आप वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट से इसको डिफाइन करना चाहें तो ये जहाँ से शॉर्ट सर्किट है और वी वन आप अप्लाई कर रहे हैं इस नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पे, V1 यहाँ पे ये VI अगर जीरो कंसीडर करें सो V1 इज एक्चुअली इक्वल टू V नॉट, सो V1 इज इक्वल टू V नॉट। समिंग एम्पलीफायर दिस इज अगेन ए वाइडली यूज्ड सर्किट फॉर ऑपरेशनल एम्पलीफायर, दिस इज अगेन ए प्रैक्टिकल सर्किट। इफ यू हैव मल्टीपल वोल्टेजेस, मल्टीपल वोल्टेज सोर्स या सिग्नल सोर्स, तो आप उनको ऐड करना चाहें टू मेक एन आउटपुट, यू कैन यूज दिस काइंड ऑफ सर्किट। तो फॉर एग्जांपल आपके पास वी वन है, वी टू और वी थ्री, दे आर कनेक्टेड टू दिस इन्वर्टिंग इनपुट थ्रू आर वन आर टू एंड आर थ्री। आर एफ आपके पास फीडबैक रजिस्टर है विच प्रोवाइड फीडबैक फ्रॉम आउटपुट टू इनपुट टर्मिनल, और जो इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है उसको आपने ग्राउंड पे किया हुआ है। तो अब आप कंसिडर करें थ्रू वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट अगर वी आई को आप जीरो कंसिडर करें तो आप सेपरेटली इनका हर एक की जो गेन की वैल्यू है वो आप डिफाइन कर सकते हैं। तो इसकी रिलेशन आपके पास ये आएगी फॉर वी वन यू विल हैव माइनस आर एफ ओवर आर वन इनटू वी वन। तो वी नॉट में जो वी वन की कंट्रीब्यूशन है वो इस मल्टीप्लायर फैक्टर के साथ विच इज आर एफ ओवर आर वन इनटू वी वन, और वी टू किस तरह ऐड हो रही है वो इस जो मल्टीप्लायर फैक्टर है आर एफ ओवर आर टू, आर एफ ओवर आर टू इंटू वी टू, नेगेटिव साइन इसके साथ भी है जो यहाँ पे कॉमन कंसिडर किया गया है। सिमिलरली फॉर वी थ्री दैट इज आर एफ ओवर आर थ्री। अगर आप सुपरपोजिशन थ्योरम यहाँ पे अप्लाई करें और सिर्फ एक वोल्टेज सोर्स को कंसिडर करें बाकी को जीरो करें तो आपके पास ये इजीली डिराइव हो जाएगी।
V naught की रिलेशन. तो V naught is equal to minus Rf over R1 into V1 plus Rf over R2 V2 plus Rf over R3 V3. तो आप इनफैक्ट क्या कर रहे हैं कि ये जो इनपुट पे वोल्टेज डिफरेंट वोल्टेजेस हैं आप उनको ऐड कर रहे हैं विद देयर मल्टीप्लायर फैक्टर्स एंड यू आर गेटिंग आउटपुट बाय एडिंग ऑल दीज वोल्टेजेस वोल्टेज सिग्नल्स. तो आपके पास ये समिंग एम्पलीफायर सर्किट है. इसकी एक एग्जांपल हम जहाँ पे कंसीडर करते हैं विच इज कैलकुलेट आउटपुट वोल्टेज ऑफ एन ऑपरेशनल एम्पलीफायर समिंग एम्पलीफायर फॉर द फॉलोइंग सेट ऑफ वोल्टेजेस एंड रेजिस्टर यूज आरएफ इज इक्वल टू 1 मेगा ओम. ये सर्किट क्या बना है आपके पास है वी वन इज इक्वल टू प्लस वन वी टू इज इक्वल टू प्लस टू वी थ्री इज इक्वल टू प्लस थ्री R1 वैल्यू गिवन है 500 किलो ओम R2 इज इक्वल टू 1 मेगा ओम R3 इज इक्वल टू 1 मेगा ओम. तो V0 हमने फाइंड करनी है. तो ये सारी वैल्यूज गिवन है आप बारी बारी इधर इनपुट पे बारी बारी इनको पुट करें इस इक्वेशन में तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी -7 वोल्ट. V naught is equal to minus 7 volt. Similarly, V1 के जो V2, V3 की different values given है, resistors की values different है, तो आपके पास V naught की value different आएगी, that is plus 3 volt. तो depend करता है कि आप पास ये जो multiplier factors हैं, वो उनकी क्या value बन रही है, और input पे voltages क्या हैं, तो आपके पास output voltage कैलकुलेट हो जाएगी थ्रू दिस इक्वेशन ऑफ समिंग एम्पलीफायर. नाउ द इंटीग्रेटर सर्किट, अगर आपके पास जो फीडबैक पाथ है उस पे रजिस्टर की जगह एक कैपेसिटर हम कनेक्ट कर दें तो दिस विल बिकम एन इंटीग्रेटर सर्किट. इंटीग्रेटर मींस ये अगर आप इस पे जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं उसको ये उसकी टाइम इंटीग्रेशन करके आपको आउटपुट पे वोल्टेज प्रोवाइड करता है. तो इस केस में हम ये जो सर्किट है इंटीग्रेटर सर्किट आरएफ की जगह आपके पास अब सी है कैपेसिटर जो कि फीडबैक पाथ प्रोवाइड कर रहा है फ्रॉम आउटपुट टू इनपुट टर्मिनल. तो इसको हम एसी डोमेन में अगर कंसीडर करें और थ्रू यूजिंग वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट दैट इज देयर एग्जिस्ट ए वर्चुअल ग्राउंड बिटवीन इनपुट टर्मिनल्स ऑफ द ऑपरेशनल एम्पलीफायर व्हिच मींस वीआई इज एप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 0 वोल्ट दैट इज देयर इज नो पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू टर्मिनल्स ऑफ ऑपरेशनल एम्पलीफायर. But of course, I is also equal to 0. So, capacitor को आपने उसकी जो reactance की form है, उसमें यहाँ पे mention कर दिया. Xc is equal to 1 over j omega c. This is equal to 1 over sc. तो इस capacitor की reactance को हमने Laplace domain में Laplacian domain में हमने mention कर दिया that is 1 over sc where s is equal to j omega in Laplace notation. Solving for V naught over V1 will give you I is equal to V1 over R that is अगर आप virtual ground concept consider करें जो current R में से flow कर रहा है वो V1 by the value of this resistor R है. Similarly, V naught over Xc Vi के इक्वल है क्योंकि सेम करंट फ्लो कर रहा है. Since we consider there is no current from this terminal to ground, so जो I इसमें से फ्लो कर रहा है वो इस कंपोनेंट जो कि कैपेसिटर है उसमें से भी वही करंट फ्लो कर रहा है. That is equal to minus V naught over Xc. This is equal to minus V naught over
1 ओवर एससी, एक्ससी को हमने लैप्लासियन फॉर्म में यहाँ पे लिख लिया। तो दिस विल गिव यू दिस रिलेशन दैट इज इक्वल टू माइनस एस सी वी नॉट। सो वी नॉट ओवर वी वन अगर यहाँ पे इस ये इन दो टर्म से आपने ये रिलेशन डिराइव किया है, v naught over v1 will give you minus 1 over scr। तो यहाँ पे फिर मैंने अपनी बुक से पे जो अपने खुद से ये लेप्लास ट्रांसफॉर्म की इक्वेशन लिखी है, विच इज टाइम इंटीग्रेशन प्रॉपर्टी ऑफ लेप्लास ट्रांसफॉर्म। इसको अगर आप देखें तो दिस डिफाइन दैट इफ यू फाइंड द इंटीग्रल ऑफ a function in time domain from 0 to t, this will give you 1 by s into f of s in frequency domain। तो ये conversion है from frequency to time domain और from time to frequency domain। तो अगर इस equation को आप देखें और इसके साथ compare करें, that is 1 over s into cr या rc, वो तो constant है 1 ओवर एस, और वी वन को अगर यहाँ पे आप मल्टीप्लाई कर लें, इस रिलेशन को हमने इस फॉर्म में दोबारा यहाँ पे लिख लिया, नॉट इज इक्वल टू माइनस 1 ओवर आर सी इंटू 1 बाय एस इंटू वी वन। अब इस टर्म को इसके साथ कंपेयर करें तो आपके पास ये उसी तरह ही है, 1 ओवर एस इंटू वी वन दैट इज एफ ऑफ एस फ्रीक्वेंसी डोमेन में। तो ये आपके पास होती है टाइम इंटीग्रल ऑफ एफ ऑफ टी डी टी। तो इन कंपैरिजन आप इसको फिर इस फॉर्म में लिख सकते हैं, दैट इज वी नॉट ऑफ टी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट टर्म माइनस 1 ओवर आर सी इंटू वी वन ऑफ टी डी टी। तो ये इक्वेशन आपके पास थ्रू लैप्लास ट्रांसफॉर्म की टाइम इंटीग्रेशन प्रॉपर्टी से ये इक्वेशन हमने डिराइव कर लिया है। तो अब आप अगर देखें तो एक्चुअली ये सर्किट क्या फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, इट इज परफॉर्मिंग द टाइम इंटीग्रल ऑफ इनपुट सिग्नल। मींस आप आर सी जो यहाँ पे ये कांस्टेंट है 1 ओवर आर सी, उससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं और इंटीग्रेशन ले रहे हैं इस इनपुट सिग्नल की at particular time interval। तो अगर हम उस पे एक फिक्स वोल्टेज अप्लाई कर दें, दैट इज फॉर एग्जांपल v1 इज इक्वल टू 1, तो ये वोल्टेज ग्रो करेगी और आपको एक रैंप वोल्टेज प्रोवाइड करेगी। इट विल ग्रो विद अ पीरियड ऑफ ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। फॉर एग्जाम्पल आपके पास अगर ये आर और सी की वैल्यूज गिवन है और ये आपको वैल्यू दे देती है माइनस 1 ओवर आर सी विल गिव यू माइनस 1, एंड इफ यू कंसिडर दैट वी वन इज इक्वल टू 1 वोल्ट, तो इसका इंटीग्रेशन आप फाइंड करें, दिस विल गिव यू माइनस 1 वोल्ट फॉर दिस पर्टिकुलर टाइम इंटरवल। तो इसी तरह अगर आप 1 ओवर आर सी की वैल्यू माइनस 10 है, तो V1 को आप 1 ही कंसिडर करें, तो इसकी जो राइज है या ये वोल्टेज फॉर दैट पर्टिकुलर टाइम जो इंक्रीज कर रही है उसमें ज़्यादा शार्प राइज है, दैट इज माइनस 10 वोल्ट है फॉर दिस पर्टिकुलर टाइम। सो दिस वाज द इंटीग्रेटर सर्किट। नाउ यू कैन हैव इंटीग्रेटर as well as summing network all together। इसका ये मतलब है कि आप जो input voltages हैं उनका integral find करके उनको add कर रहे हैं to find the output voltage। So इस केस में भी RF की जगह आपके पास capacitor है C, और input पे ये तीन different voltage sources हैं, ये voltage signals हैं V1, V2 and V3। They are being multiplied by they are being applied through R1, R2 and R3 so that they will be multiplied by their individual multiplying factor।
फैक्टर्स या मल्टीप्लायर फैक्टर से डिफरेंट मल्टीप्लायर फैक्टर से ये मल्टीप्लाई होंगे आफ्टर फाइंडिंग देयर इंटीग्रल। तो इस केस में इस सर्किट इक्वेशन अगर हम लिखना चाहें तो दैट विल बी v नॉट विल बी इक्वल टू माइनस 1 ओवर r1 c इनटू इंटीग्रल ऑफ v1 ऑफ t dt प्लस 1 ओवर r2 c इनटू इंटीग्रल ऑफ v2 t dt प्लस 1 ओवर r3 c इनटू इंटीग्रल ऑफ v3 dt। तो अगर आपके पास लेट से ये गिवन है वैल्यूज r1 की r2 की r3 की, तो अगर आप इस कैपेसिटर की वैल्यू भी 1 माइक्रो फैरड गिवन है तो जो फैक्टर है v1 के साथ उसकी वैल्यू अगर 5 आ रही है, दूसरे फैक्टर की वैल्यू 10 आ रही है और ये जो थर्ड फैक्टर है जो v3 के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है उसकी वैल्यू आ रही है 1। यू कैन राइट दिस इन दिस फॉर्म, v1 को हम 5 के साथ मल्टीप्लाई करके हम उसको जो इनपुट वोल्टेज v1 है उसका इंटीग्रल फाइंड कर रहे हैं, देन वी ऐड इट टू द वोल्टेज v2 आफ्टर मल्टीप्लाइंग इट विद दिस फैक्टर 10 एंड फाइंडिंग इंटीग्रल ऑफ v2 एंड सो ऑन। तो इस तरह का सर्किट भी हम डिजाइन सकते हैं, दैट इज समिंग एम्पलीफायर बट इट्स एक्चुअली इंटीग्रेटर आल्सो। नाउ अनदर पर्टिकुलर सर्किट इज डिफरेंशिएटर। तो इसमें आपके पास फीडबैक रेजिस्टर तो आ रहा है लेकिन जो आप इनपुट वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं दैट इज थ्रू सी। तो इसकी रिलेशन भी सिमिलर मेथड से सिमिलर वे से हम फाइंड कर सकते हैं जो कि इन द फॉर्म ऑफ डेरिवेशन आएगी। तो आउटपुट वोल्टेज की फॉर दिस केस जो रिलेशन है दैट इज v नॉट ऑफ t इक्वल टू माइनस rc इनटू d बाय dt ऑफ v1 ऑफ t। तो ये आपके पास एक डिफरेंशिएटर सर्किट है। इस लेक्चर में हमने डिफरेंट प्रैक्टिकल सर्किट्स डिस्कस किए हैं ऑपरेशनल एम्पलीफायर के, और हमने वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट को भी डिस्कस किया है विच मेक एनालिसिस इजी फॉर ऑपरेशनल एम्पलीफायर सर्किट्स, और हमने ऑपरेशनल एम्पलीफायर की बेसिक्स को इस लेक्चर में डिस्कस किया है। आई होप यू अंडरस्टूड दिस लेक्चर। थैंक यू वेरी मच।